अब जो है दोस्तों इसके जो है बुश हमें बदलने होंगे, क्योंकि इसके बुश जो है चकले के कट चुके हैं। प्लास्टिक वाले बुश बिल्कुल नहीं चलने इसमें बुश चलेंगे दोस्तों दूसरे वाले। तो आपके सामने ही है दोस्तों, देख सकते हैं ये इसके पैर हैं, क्योंकि बुश कटने के बाद दोस्तों फिर ये वाला जो है ना इसका हिस्सा यहाँ से घिसना शुरू हो जाता है और परला साइड वाला भी वो घिसना शुरू हो जाएगा। ये जो आप देख रहे हैं यहाँ पे, ये देखिए, ये मैं आपको दिखाता हूँ, ये रहा। तो ये वाला जो है ये भी आपका घिसना शुरू हो चुका है एक तरीके से, और इधर से ये वाला भी। तो दोनों जो हैं ये स्टार्ट हो चुके हैं। अगर ये अभी से इनके बुश नहीं चेंज किए तो दोस्तों आपको बाद में दिक्कत हो सकती है।